बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट पुणी सक्रिय है दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु 4 जिले में अति भीषण वर्षा नहीं सतर्क सूचना भूस्खलन नहीं सतर्क सूचना आहरी भयंकर हो लघुचाप सेपटे भय बढ़ाऊँ आउ एक लघुचाप आसंता 27 रे पुणी आउ एक लघुचाप दाना बांधिया नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पे तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु एई वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तबे बेस किछि दिन हेबो राज्यरु फेरार हो जाइतवा दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु पुणी थे प्रत्यावर्तन करने आरंभ करिछे एने भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे तबे सूचना अनुसार आज 14 जिला को प्रबल वर्षा होबाकु थिबा बेले 4 जिले में अति भीषण वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जाइछे परिणाम स्वरूप भूस्खलन नहीं सतर्क सूचना दि जाइछे तबे ही मौसुमी वायु पश्चिम राजस्थान और गुजरातर कच्छ अंचल प्रत्यावर्तन करुवा विभाग पक्षरु सूचना दि जाइछे तेबे अन्य पक्षे लघुचाप प्रभाव में सारा राज्य में गत 2 दिन हेब लगान वर्षा जारी रही है तेबे उपकूल ओडिशा रे आसंता 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा पर संभावना देखा देइछे एही 4टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे अन्य पक्षे कलाहांडी कंधमाल गंजाम और पुरी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना नहीं विभाग पक्षरु कहा जाइछे तेबे वर्षा फल केतेक स्थान में भूस्खलन हेबा चाष जमी पानी जमीबा कच्चा घर भांगी जिबा और रास्ता धोई जिबार आशंका थिबारु सतर्क रहिबा पई परामर्श दिया जाइछे एथिसह गजपति मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा खोर्धा कटक जगतसिंहपुर नयगढ़ और केन्द्रापड़ा जिले में प्रबल वर्षा मध्य रही संभावना सेहीपरि बलांगीर कलाहांडी कंधमाल बौद्ध सोनपुर नयगढ़ में प्रबल अति प्रबल वर्षा बोली विभाग पक्षर सूचना दि जाइए एसत आसंता 27 उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्र तथा ओडिशा और पश्चिमबंग उपकूल समुद्र मध्य आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो पारे यार प्रभाव वर्षार परिमाण वृद्धि पाइबार संभावना रही है तेज आज पर्यंत विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षार संभावना थिबा बेले आसंता काली वर्षार परिमाण आहरी बढ़ियो बोली विभाग पक्षर सूचना दि जाइए तेज एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट पर आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।